ओ नो नो नो, ये देखो गाइस, ये स्पाइडरमैन किसमें गोली मार रहा है? ओ ये इधर क्या? ओ इस हाथी में गोली मार रहा है। ये देखो, हाथी ने क्या कर दिया? ओ शिट, यहाँ तो हाथी ने सब कुछ, ओ नो, ट्रेन को पलटा दिया। ये देखो, ये तो ट्रेन है और ट्रेन को हाथी ने पलटा दिया है। हाथी कितना पावरफुल है, देखो ट्रेन का डिब्बा कैसे उठा रखा है। चलो इस हाथी को भगाते हैं, स्पाइडरमैन से गोली मरवाते हैं इसमें। स्पाइडरमैन को आना पड़ेगा। और ये देखो, स्पाइडरमैन आ चुका है और हाथी ने गोली मार दी। ये देखो, इसने तो हाथी को ही मार दिया। वो ट्रेन के डिब्बे को नहीं छोड़ रहा है गाइस। ये देखो, भाग गया हाथी, ये हाथी में गोली पड़ गई। अब ये मर जाएगा। हाथी तो मर गया। और अब ट्रेन को सही करते हैं। चलो ट्रेन को सही करेंगे जादू से। ये देखो, ये देखो गाइस, ट्रेन चलने लगी है। वाह, कितनी रफ्तार से भाग रही है। वाह वाह, देखो देखो। ओ नो नो, यहाँ तो कंचे भी सही हो गए हैं। और देखो, पेगी बैठा हुआ है। वाह, हाथी भाग चुका है यहाँ से। और ट्रेन की स्पीड देखो कैसे चल रही है। रेलगाड़ी चिक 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 चिक, रेलगाड़ी, रेलगाड़ी चिक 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 चिक। चलो चलो, ऐसा करते हैं, इस पीगी को ट्रेन से उड़वाते हैं। ये क्या उड़ा पाएगी ट्रेन? ये मैंने स्पीगी को बैठा दिया और ट्रेन, ओ नो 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 नो, ट्रेन तो रोक दी इसने। चलो इसे हटाते हैं। और ये देखो, ट्रेन को जाने दो, तुम पीगी जाओ ट्रेन। बहुत बढ़िया। और इधर क्या? इधर देखो, ये किसने क्रैश कर दिया? ओ नो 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 सेट, यहाँ तो हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया गाइस। ये देखो कैसे पड़ा है हेलीकॉप्टर। मुझे लगता है इस कार से टकरा गया है। और ये देखो, ये तो मिलिट्री की कार है। वाह, कितनी डेंजर लग रही है। ये तो बहुत ही खतरनाक है गाइस। और इधर देखो, इधर ट्रैक्टर भी आ रहा है पीछे से। ओ यहाँ तो जाम लग गया। देखो कितने सारे व्हीकल्स खड़े हैं। और इधर ऑटो, ओ स्कूटी, स्कूटी वाली मैडम भी खड़ी हैं। और एक और एरोप्लेन इधर है। ये देखो कितना तगड़ा एरोप्लेन है। वाह, ये और ये देखो, ओहो, ये मंकी देखो, वो मंकी कैसे फाइट कर रहा है। ओ नो नो गाइस, ये तो बहुत ही खतरनाक है। और देखो कैसे दौड़ लगा रहा है। वाह, बहुत ही अमेजिंग। ओहो, ओह ये देखो, ये तो जादुई मंकी है, ये तो ऑटोमेटिक सीधा हो जाता है। और इधर क्या? ये काम, ओ इसने तो मोर को मार दिया। ओ शिट गाइस, ये देखो, इसने तो पंछी को मार दिया है। और पंछी देखो कैसे मर गया। ओ चलो, पंछी को सीधा करते हैं। नो नो नो, इसके तो चोट आई होगी। चलो आगे बढ़ते हैं और चलकर देखते हैं क्या होने वाला है। यहाँ तो एक और ट्रैक्टर है। और देखो, छोटी सी कार खड़ी है। वाह, ओ नो नो नो, इतनी सारी कार, ये कार को किसने पलटा दिया है? चलो इसे सीधा करते हैं। ये देखो, मैंने इन्हें सीधा कर दिया। और इधर इसको भी। और ये देखो, ये तो डंपर है। वाह, ये तो मिट्टी हटाने वाला है। वाह, और ये देखो, और भी सारे व्हीकल्स खड़े हैं यहाँ तो, बहुत सारे देखो। ओ नो नो नो, ये वाटर टैंकर, वाह देखो कितना अमेजिंग है। चलो इसे चला कर देखते हैं। ये होगा स्टार्ट, ठक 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 ठक। ओ इधर तो कुआ है गाइस। और ट्रैक्टर देखो कैसे चला, ठक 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 ठक। ओ नो नो शिट, ये तो पलट गया। ओ यार, यहाँ तो पहले से भी एक कार है। और ये देखो, हल्क इनको सीधा करने में लगा है। हल्क पर सीधे नहीं हो रहे। और ये देखो, यहाँ जेसीबी है छोटी वाली, ये तो खाई में पलट चुके हैं। और इधर क्या? इधर तो मुझे जादुई गुफा लग रही है। ओ ये देखो, ओ इसमें तो कोई है गाइस। ये कैसे कर रहा है? ओ नो नो नो, चलो यहाँ से चलते हैं और आगे बढ़ते हैं। ये जेसीबी, वाह। ओ इधर क्या? इधर तो जंगल है। और जंगल में कितने सारे जानवर हैं। ओ ये तो बहुत ही खतरनाक जंगल है गाइस। और ये क्या? इन्होंने तो इस लड़की को मार दिया है। सिट, ओहो, मुझे लगता है इसने मारा है। देखो, ये टाइगर ने तो इस लड़की को मार दिया गाइस। ये तो बहुत ही बुरा हुआ। सिट सिट सिट, ओहो। और उधर क्या? उधर तो एक बब्बर शेर है। वो देखो कैसे खड़ा है। ये तो बहुत ही खतरनाक है। वाह, चलो चलो यहाँ से चलते हैं और आगे देखते हैं क्या होने वाला है। और इधर क्या? और इधर क्या गाइस? ओ ये देखो, बेबी कितने सारे फ्रूट्स खा रहे हैं। वाह, ओहो, ये देखो फ्रूट्स और ये पिज्जा। वाह, पिज्जा खा रहे हो बेबी तुम, और तुम चेयर पर बैठे हो। वाह, यहाँ तो पिज्जा पार्टी चल रही है। बहुत ही अमेजिंग। और ये क्या? ये जेंटलमैन कहाँ जा रहे हैं? मुझे लगता है इस ट्रक में बैठने वाले हैं। चलो इनको इस ट्रक में बिठा देते हैं और ट्रक को आगे जाने देते हैं।
ट्रक जाओ। ओ नो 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 शिट, ये क्या हुआ? इस ट्रक ने तो ऑटो में टक्कर मार दी। वो गाइस इस ऑटो में टक्कर मार दी। और इधर क्या? ओहो, ये और भी आगे टक्कर हो गई। ओ नो नो नो, यहाँ तो पुलिस की गाड़ी भी है। देखो, ये पुलिस की गाड़ी, ये तो गलत हुआ। पुलिस वाले तो सबको पीटेंगे यहाँ। और आगे एक और अच्छी वाली कार खड़ी है। ये देखो, और ये क्या? पुलिस की गाड़ी। वो ये देखो, ये तो डांस करने लगी पुलिस की कार। वो ये कैसे डांस कर रही है? और लाइट भी जल रही है इसमें। ओ नो नो नो, ये तो ऑटोमेटिक चलने लगी है। वाह! और उधर क्या? ये रोबोट कार में जाके टकरा गई और उधर से वापस भी आ गई। रोबोट की वजह से वापस आ गई है ये। और इधर घूमने लगी। और ये देखो, ओ ये भी कार अच्छी है। इसकी तो विंडो खुलती है। ओहो नो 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 नो, ये तो बहुत ही खतरनाक है। और उधर क्या? इधर तो बेबी लेटा हुआ है। वाह बेबी, कैसे लेट रहे हो तुम? बहुत ही अमेजिंग। और दो दो गाय, गाय भी बंधी हुई हैं। और वो देखो पंछी कैसे बैठे हुए हैं। बहुत ही अमेजिंग। और इधर क्या? इधर तो ट्रैक्टर भी है। चलो ट्रैक्टर को चला कर देखते हैं। और इस अंकल को यहाँ रख देते हैं, बैठा देते हैं। अब ट्रैक्टर को चला कर देखते हैं। ये देखो कैसे चल रहा है ट्रैक्टर। ये तो बहुत ही अमेजिंग ट्रैक्टर है। बहुत बढ़िया। और इधर क्या? ओ नो नो नो, ये ट्रैक्टर कहाँ पहुंच गया? इसने तो छोटा भीम में टक्कर मार दी। ओ छोटा भीम, तुम्हें ट्रैक्टर ने टक्कर मार दी। ओ छोटा भीम देखो कितने गुस्से में है। वो मुंह फाड़ रहा है। वो उसका गुस्सा ठंडा करते हैं। चलो गिटार से गाने बजवाते हैं, तब छोटा भीम का गुस्सा ठंडा होगा। गिटार, ओ गिटार बजाने के लिए तो डॉल आई हुई है यहाँ पर। डॉल तुम गिटार बजाओ। वाह देखो, डॉल नाराज हो गई और ये नीचे गिर गई है। चलो इसे यहाँ बिठा देते हैं और इन ढोलक वालों से ढोलक बजवाते हैं। ढोलक वालों तुम सभी ढोलक बजाओ और भीम डांस करेगा क्योंकि ये नाराज है। चलो इनसे ढोलक बजवाते हैं। वाह ये देखो कैसे ढोलक बजाना स्टार्ट कर दिया। चलो बजाते रहो ढोलक तुम। और तुम भी बजाओ, बजाओ ढोलक। वाह बहुत ही, ये नहीं बजा रहे हैं। ये तुम क्यों नहीं बजा रहे हो? बजाओ। वाह और तुम भी बजाओ। बहुत ही बढ़िया। और ये क्या? ओ ये तो देखो डांस भी करता है ढोलक के साथ साथ। वाह बहुत ही अमेजिंग। ये देखो, वाह ये तो गाना भी गा रहा है गाइस। बहुत ही अच्छा। और उधर क्या? उधर देखो, ये रॉक क्रॉबलर। ओहो रॉक क्रॉबलर देखो, इतना खतरनाक है। और ट्रक भी है। ओ ट्रक में पीछे इसका रिमोट रखा है। चलो इसे चला कर देखते हैं। ये मैंने स्टार्ट कर लिया। और ये देखो, ये वाह, ओहो बहुत ही अमेजिंग। ये देखो कैसे चल रहा है, बहुत ही बढ़िया। वाह, बैक हो जाओ, बैक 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 बैक। वाह ये तो बहुत ही अमेजिंग है। ओ इधर क्या? ये लॉयन भी बैठा हुआ है। चलो इस लॉयन को इस ट्रक में बैठा देते हैं। लॉयन तुम इस ट्रक में बैठ जाओ और इस ढोलक वाले को भी बैठा देते हैं। अब चलो इनको घुमा कर लाते हैं क्रॉबलर से। चलो स्टार्ट करते हैं घूमना। वाह ओहो ये देखो, ये तो खुशी से ढोलक बजाने लगा है। बहुत ही बढ़िया, बहुत अमेजिंग। ले जाओ, आ जाओ, अब पीछे आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ पूरी जगह पर। आओ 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 आओ। ये देखो कितने समझदार है क्रॉबलर वाला। ये तो अपनी जगह पर आ गया। बहुत बढ़िया।